जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप कि आप सभी खुश होंगे अपने घर पर। लॉकडाउन की वजह से लॉकडाउन पे आप वर्कआउट भी कर रहे होंगे, तो घर पर अपने कोर मसल्स को मजबूत कर लीजिए, क्योंकि आप अगर रनिंग करना चाहते हैं, एक अच्छा धावक बनना चाहते हैं, तो आपकी कोर मसल्स मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। कोर मसल्स के लिए आप दोनों टाइम पर, सुबह और शाम दोनों टाइम पर ये वर्कआउट कीजिए जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो कोर मसल्स अगर आपकी मजबूत हो गई तो आपको रनिंग करते वक्त पेट में दर्द नहीं होगा। तो सबसे पहले कोर मसल्स का जो बेसिक एक्सरसाइज है, जहाँ से स्टार्ट होता है, वो होता है सबसे पहले प्लैंक होता है। प्लैंक आप लगाइए, ये आपके स्टेप रहेंगे। प्लैंक लगाने के बाद आपको मैं सारी एक्सरसाइज करके बताते जाता हूँ, आप पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट करें। 5 से 7 मिनट का वर्कआउट रहेगा, ये आप फॉलो कर रहे हैं इस वर्कआउट को। हैंड अप एंड डाउन, देन रियाज, माउंटेन क्लाइंबिंग, देन फिर आप रेस्ट ले, थोड़ा कंटिन्यू भी रख सकते हैं आप वर्कआउट को चाहें तो। लेग प्रेस ऐसे भी कर सकते हैं आप लेग प्रेस को। इसके बाद सीजर किक लगाएं आप और होल्ड करके लगे अभी इस शेप में। इसके बाद आपको साइड प्लैंक जरूर लगाना है, ताकि साइड मसल्स कवर हो आपकी। साइड प्लैंक में आप अपने हैंड को ऐसे रखें, अगला वर्कआउट करें आप। हैंड को अपने प्लैंक की साइड में देके जाए, ऐसे आपको स्ट्रेट रखना है। देन प्लैंक पे जाना है धीरे से, और अपनी पोजीशन पे रखना है पैरों को। 1 2 3। तो दोस्तों, ये कुछ एक्सरसाइज है जिससे आपकी कोर मसल्स होगी कंप्लीट। आप रनिंग के बाद दोनों टाइम, सुबह शाम दोनों टाइम पर ये वर्कआउट करें, डेफिनेटली आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। साथ में आप अभी दूध पीते रहें, दूध में काफ़ी कैल्शियम होता है। अभी गर्मी के टाइम पे आपको कैल्शियम की ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहेगी। प्रोटीन आप पीते रहें, और मिनिमम पानी पीने का ध्यान रखें। आप एक दिन में कम से कम 8 लीटर पानी कर दें आप, अगर आप रनर हैं तो। दौड़ने वाला हर युवक 6 से 7 लीटर पानी पीना जरूरी है। तो कैसा लगा वीडियो, कमेंट करके बताएं। ज़्यादा शेयर करें, आपकी इच्छा, करना है करें, नहीं करना है नहीं करें। जय हिंद, जय भारत, इनकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।